Assalamualaikum, welcome to Zoological Entertainment. My name is Wahid Hussain. Today I am going to show you my small setup of budgies. एक्चुअली ये स्टोर रूम है, स्टोर रूम में कुछ budgies ला के रखे। ये येलो वाली रेड आई है और ये दो ग्रीन प्योर ब्लड लाइन budgies है, वो ऊपर की स्प्लिट है। इनका स्वीट मिक्स कुछ दिन पहले हंडिया लगाए थे, कुछ प्रोग्रेस है करके। अभी प्रोग्रेस तो नहीं है, इंशाल्लाह ये मंथ के आखिरी दिनों में स्टार्ट करेंगे हम लोग। थैंक यू फॉर सीइंग दिस वीडियो। थैंक यू।